સુરત પોલીસનું નો ડ્રગ્સ ઇન સુરત સિટી અભિયાન ખૂણે ખૂણે ડ્રગ્સ અને ગાંજાનું વેચાણ કરતા તત્વો સામે કાર્યવાહી વધુ એક કાર્યવાહી લાલગેટ પોલીસે હાથ ધરી તાપી નદીમાં પાળા બેસી જાહેરમાં ગાંજાનું વેચાણ કરતો શખ્સ લાલગેટ પોલીસે રંગે હાથ ઝડપી પાડ્યો નરેન્દ્ર દયાણસિંહની ધરપકડ ઝાકીર હુસૈન નામના ઇસમને વોન્ટેડ જાહેર કર્યો ગાંજાનો જથ્થો રોકડા રૂપિયા મોબાઈલ સહિતનો મુદ્દામાલ પોલીસે જપ્ત કર્યો વધુ કાર્યવાહી લાલગેટ પોલીસે હાથ गुजरात राज्य के माननीय नायब मुख्यमंत्री और सूरत शहर पुलिस कमिश्नर अनुभव सिंह गहलोत सर के जो सूरत शहर में कैंपेन चल रहा है उसके अंतर्गत जो लोकल थाने की टीम है वो रेगुलरली अभियान के अंतर्गत हमें एक माहिती मिली चौबीस तारीख को सुबह तो नौ बजे के आसपास क्योंकि तो आजाने में चार रास्ता के जा आस गांजा जो बेचने का उसका काम कर रहा है तो जैसे ही लालगे पुलिस स्टेशन की सर्वेलेंस टीम वहाँ पहुंची तो और उन्हें पता लगा कि टॉप चार रास्ता पर तापी किनार के पास जो एक झोपड़पट्टी है वहाँ पर एक अजान्य पुरुष गांजा बेचने का काम कर रहा था तो उन्होंने वहाँ पर उसकी भर्ती की और उसके पास से लगभग नाइन्टी ग्राम गांजा मिला जिसका पूरा नाम है नरेंद्र ईश्वर भाई तो आरोपी की डिटेल्स इस तरह है कि उसका पूरा नाम नरेंद्र ईश्वर भाई है सैंतीस वर्ष और जो तो मजदूरी का काम करता है और फिलहाल यहाँ पर नीलगिरी सर्कल हिमात का रहने वाला है जबकि इसका मूल बता बिहार के एक बक्सर जिले का है तो इससे जो टोटल मुद्दा माल रिकवर हुआ है वो है नाइनटी थ्री ग्राम गांजा एक मोबाइल फ़ोन और कुछ कैश जिसकी कीमत छः हज़ार तीन सौ तो अस्सी रुपये है इस आरोपी से जब आगे की और तपास की कि इसके पास ये गांजा कहाँ से आया तो पता लगा कि उसने एक इंसान जिसका नाम जाकिर हुसैन पप्पू भाई चांद मोहम्मद शेख है उससे लिया है फिलहाल ये जो जाकिर हुसैन है वो वांटेड है और पुलिस आगे की तपास कर रही है ये जो आरोपी है इसके ऊपर ये पहला केस है और जितनी हमने तपास की है कि ये जो जाकिर भाई के साथ इसका वो पहला कांटेक्ट था और उन्होंने इसको छोटे छोटे पैकेट्स में गांजा बेचने के लिए दिया था और ये इसका पहला केस है और ये अभी ही इसने गांजा बेचने का व्यापार शुरू किया जो तुम्हें वीडियो फेसबुक पर जो रहा छो તો લાઈક અને ફોલો કરો અને યુટ્યુબ પર જોઈ રહ્યા છો તો અમારી ચેનલને ને કરો સત્તરે ડોટ કોમ આઝાદી સમાચારોની